लिसेन प्रेक्टेश एवाट माई प्रेंड जोन इस माई बेस्ट प्रेंड जोन मेरे सबसे अच्छे दोस्त है इस बिलॉंग टू मिडिल फैमली वह एक मध्यम परिवार से बिलॉंग करता है यह है मध्यम परिवार से या तो वह एक मध्यम परिवार से तरलोक रखते हैं इस फादर इस साइंटिस्ट एंड हीज मधर इस डॉक्टर उनके पिता एक वेगयनिक है उनकी मा एक डॉक्टर है वह पंदर साल के है वह मेरी कच्छा के चात्र है वह अक्सर मेरे घर आते हैं और पढ़ाई में मेरी मध्यम बदद करते हैं ही वेर सिंपल क्लोथ वह सधारन कपड़े बांते हैं ही वेर वाइट टीशर्ट और ब्लेक पैंट उसने सफेट टीशर्ट और काली पैंट पन रखी है ठीक है ही ही गेट्स अप अरली इन दी मॉर्निंग वह सुआ जल्दी उठता है ही गोष और वाख ऑफन बात वर टाहनने के लिए जाता है और अक्षर नाता है ही गोष टू इसकूल इन टाइम वह समय पे इसकूल जाता है ही इस सॉप्ट स्पोकेन वह मिर्दुभासी है यह तो कम बोलने वाला है इस भेरी स्मार्ट एंट्रियंट वह वह बहुत चालाक और समझदार वह है और लड़का है इस ही ही ऑल्वेज हैल्पस दीवी स्टूडेंट वह हमेशा कमजोर चात्र की मदद करते हैं ही इस नोट वनली एक गूड इस्टूडेंट बट आलसो एक गूड प्लेयर वह ना केवल एक चात्र है वलकि एक अच्छे खेलाड़ी भी है पुटबॉल इस ही इस फैबरेट गेम पुटबॉल उनका पसंदिदा खेल है ही इस गूड गोल कीपर है वह एक गोल कीपर है वह अपने की टीम का कप्तान है आई रियली फिल लग्की टू हैव हीच हीच एज मैं प्रेंड में वास्ताव में दोस्त के रुप में बागवान सबको जोन जैसा दोस्त दे है चलिए रीपीट करते हैं एक एक संटेंस पिक्चर के साथ ठेक है जोनी माई बेस्ट प्रेंड जोन मेरे सबसे अच्छे दोस्त है नेक्स्ट हो गया इस फादर इस साइंटिस्ट एन इस मजर इस डाक्टर उनके पिता एक वेक्यानिक है और उसकी माँ एक डाक्टर है इस फिप्टीन एर ओल वह पंदरा साल के है इस फिप्टीन इन माई क्लास वह मेरे कच्छा के चात्र है वह अक्सर मेरे घर आते हैं और पढ़ाई में मेरी मदद करते हैं यह वेर्ट सेंपर प्लाइब वह वह सथरां कप्ट पांते हैं यह वह अरल इन दी मॉर्णिंग यह तहां वह जल्दी उठता है इस भेरी स्मार्ट एंड इंट्लिजन वह बहुती हो सियार और समयतार लड़का है पुटवाल इस फेवरेट गेम पुटवाल इनका पसंदिधा खेल है वह अपनी टीम के कप्तान है मैं वास्तब मैं अपने दोस्त के रूप में बाकसाली मासुद करता हूँ भगवान सबको जोन जैसा दोस्तेrik ठैक्यूं अकर चैनल पर नई नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर ले अगल को सब्सक्राइब कर लार बीडियो को लाइक कर कर देड गए धक्यों पसंदा आए तो झाल झाल